सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SKP को और बेल आइकन को दबाकर पाएं हमारे लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले। चीज़ें जो आपको चाहिए, पहले तो एक इलेक्ट्रिकल टेप, सीजर, नॉर्मल पेंट, मेरे पास स्प्रे पेंट है इसलिए मैं स्प्रे पेंट यूज करूंगा। ये हो गया हमारा थिनर। ये टच कोड करके है एक, जो हम क्लियर कोट के हिसाब से यूज करेंगे, और एक ब्रश। पहले हम हेलमेट को साफ करके उसमें मार्कर या पेंसिल से कुछ ड्रॉ कर सकते हैं, जैसा भी आपको चाहिए। तो मैंने 2 स्ट्राइप भी ड्रॉ किए हैं यहाँ पर, और दूसरे साइड पर भी ऐसे करके ड्रॉ किया है। तो ऐसा करके मैं हर जगह कुछ ड्रॉ करूँगा, और उसी हिसाब से हम इस लाइन के हिसाब से टेप करेंगे। ये जो लाइन दिख रहा है, इससे अच्छी तरह से टेप करना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर मैंने अपने पेंसिल के मार्क के हिसाब से टेप कर लिया है। पूरा बारीकी से यहाँ टेप करना पड़ेगा, पूरा कॉर्नर से लेके एज तक सब देखकर करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर भी अब डिज़ाइन बना चुका हूँ सबके लिए, तो आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं एक कलर दूंगा, यहाँ पर भी, और दूसरे साइड पर। तो ये मेरा अपर पार्ट ऑफ द हेलमेट है। देखिए, इसको भी हम टेप कर लिया है बढ़िया से स्ट्राइप की तरह। और यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से मास्क करना बहुत ज़रूरी है। देखिए, जिसको आप कलर करना होगा उसको छोड़ के और बाकी का हिस्सा सब अच्छी तरह से आपको मास्क करना पड़ेगा। आप कोई न्यूज़पेपर या वेस्ट पेपर लेके अंदर की तरफ भी इसका मास्क करना बहुत ज़रूरी है। के आगे के हिस्से में कुछ ऐसा टेप किया है, क्योंकि मेरे पास कुछ ज़्यादा ही स्प्रे पेंट है, तो मैं स्प्रे पेंट ही यूज़ करूँगा हेलमेट में। तो अगर आपके पास नहीं होगा तो आप एक नॉर्मल पेंट भी यूज़ कर सकते हैं। ये वाला भी अच्छा ही काम देगा, लेकिन इससे थोड़ा ब्रश में करना पड़ेगा। तो चलिए स्प्रे करते हैं। तो ये हमारा पहला कोट है। तो इसके सूख जाने के बाद हम 2 और 3 कोट फिर से अप्लाई करेंगे, एक इवन फिनिश के लिए। तो हर कोट के बीच में 15 या 20 मिनट का गैप देना होगा।
कोट ख़त्म होने के बाद 1 घंटा सूखने के लिए दिया जाएगा और उसे बहुत अच्छे से पील ऑफ करना पड़ेगा टेप से। पहले आप एक कंटेनर लें और ये मेरा ब्रश, तो हम ये टच वुड यूज़ करेंगे एज ए क्लियर कोट जो कि हमारे हेलमेट को प्रोटेक्ट करेगा अपने कलर को और एक शाइनी लुक देगा। तो पहले इसको हम खोल दें। टच थोड़ा कंटेनर में डालेंगे और कुछ थिनर। ये है टर्पेंटाइन ऑयल जो कि एक थिनर के हिसाब से काम करेगा हमारा। ऑयल इसमें डालेंगे थोड़ा सा। मिक्स करेंगे अच्छे से। जो मिक्सचर है अब हम लगाएंगे अपने हेलमेट के ऊपर वाले हिस्से में। तो इसको हम स्प्रेड करेंगे एक साइड से और एक साइड में, जिससे कि एक स्मूथ सरफेस बने। तो ऐसा ही हम कर देंगे। तो पहला कोट सूखने के बाद ही हम दूसरा कोट अप्लाई करेंगे। ऐसा करके 3 कोट हम अप्लाई करेंगे। सूखने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा और ये बहुत कलर को प्रोटेक्ट भी करेगा और एक ग्लॉसी सैंड लुक देगा। ये देखिए, ये थोड़ा मैट है और ये पूरा ग्लॉस। तो ये बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं अभी। तो ऐसा ही सेम प्रोसेस हमें हेलमेट पे भी करना होगा। Through the wastelands, through
barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. अभी सब खत्म होने के बाद हमारे हेलमेट के पार्ट्स कुछ ऐसे दिख रहे हैं। वो ग्लॉस, फुल ग्लॉस। And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.